कैसे हो मेरे बाल दोस्तों प्रस्तुत है आपके सामने कक्षा सात इकाई दो तब याद तुम्हारी आती है इसके अभ्यास और स्वाध्याय के प्रश्न पहला प्रश्न है प्रश्नों के मौखिक उत्तर दीजिए उसका पहला प्रश्न है सुबह होते ही क्या क्या होता है उत्तर है सुबह होते ही चिड़िया चहचहाती हैं कलिया खिलने लगती है खुशबू की लहरें फूलों से निकलकर चारों ओर फैल जाती है इसके बाद प्रश्न है मैदानों में हरियाली कब लहराती है? उत्तर है मैदानों में हरियाली वर्षा ऋतु में लहराती है तीसरा प्रश्न है आपको प्रभु की याद कब आती है उत्तर है तारे सूरज चांद सागर पर्वत आदि प्रकृति के सुंदर और अद्भुत रूपों को देखकर मुझे प्रभु की याद आती है चौथा प्रश्न है तुम सुबह में उठकर क्या क्या देखते हो उत्तर है मैं सुबह में उठकर देखता हूं कि चिड़िया चहचहा रही है कलियाँ खिल रही है लोग अपने अपने काम में लग रहे हैं पाठशाला जाने वाले विद्यार्थी घर से निकल पड़े हैं। इसके बाद का दूसरा प्रश्न है चित्र को देखिए और वचन परिवर्तन कीजिए पहला है चिड़िया उड़ रही है सामने चिड़ियों उड़ रही है दूसरा है कली नहीं खिली है कलियों नहीं खिली है तीसरा है बूंद गिरती है बुन्दे गिरती हैं चौथा है, है दरवाजा खुला है दरवाजे खुले हैं पांचवा है लड़की खेल रही है लड़कियां खेल रही है इसके बाद का तीसरा प्रश्न है शब्दों को उचित क्रम में रखकर अर्थपूर्ण वाक्य बनाइए पहले में से वाक्य बनेगा जल ही जीवन है दूसरा है फूलों में रंग कौन बरता है तीसरा है बादल में बिजली क्यों चमकती है इसके बाद पांचवा प्रश्न है नीचे दिए गए शब्दों के अर्थ शब्दकोश में से ढूंढकर तेजी से कौन बता सकता है पहला है कुक इसका अर्थ है कोयल की बोली दूसरा है इरादा इसका अर्थ है संकल्प तीसरा है तरुवर। इसका अर्थ है श्रेष्ठ या बड़ा वृक्ष चौथा है मुग्ध इसका अर्थ है मोहित है गुजारिश इसका अर्थ है निवेदन इसके बाद है स्वाध्याय स्वाध्याय का पहला प्रश्न है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए इसका पहला प्रश्न है चिड़ियों खुशी के गीत कब गाती हैं? उत्तर है चिड़ियों सवेरे खुशी के गीत गाती है दूसरा प्रश्न है सुबह होने पर प्रकृति में कैसे बदलाव आते हैं उत्तर है सुबह होने पर अंधेरा दूर होने लगता है पूर्व दिशा में सूर्योदय होता है पंछी चहचहाने लगते हैं, कलियों खिलने लगती हैं, फूलों की सुगंध हवा में फैलने लगती है इसके बाद तीसरा प्रश्न है पृथ्वी पर हरियाली कब छा जाती है उत्तर है वर्षा ऋतु में धरती को पानी मिलता है उनके हर पत्तों की शोभा बढ़ती है इस प्रकार वर्षा ऋतु में पृथ्वी पर हरियाली छा जाती है चौथा प्रश्न है हरियाली कहाँ कहाँ दिखाई देती है उत्तर है वर्षा ऋतु आने पर मैदान में खेतों में बागों और जंगलों में हरियाली दिखाई देती है इसके बाद दूसरा प्रश्न है निम्नलिखित काव्य पंक्तियों का भावार्थ लिखिए पहली काव्य पंक्ति का भावार्थ यहाँ दिया गया है कि सुबह होने पर कलिया भी जैसे नींद से जाग उठती है उनकी बंद पंखुड़ियाँ खुलने लगती है वे मानो सोने वाले पर मुस्काती है और कहती है कि हमारी तरह तुम भी हसो मुस्कुराओ आलस और उदासी को दूर भगाकर काम में लग जाओ दूसरा है उसका उत्तर है वर्षा ऋतु में बादल बरसने लगते हैं तब पानी की बूंदे छमछम की आवाज करती है ऐसा लगता है जैसे वे नृत्य कर रही हो उस समय बिजली भी चमकती है ऐसा लगता है जैसे बूंदों का नृत्य देखकर आकाश का चेहरा खुशी से चमक उठता है इसके बाद तीसरा प्रश्न है उदाहरण के अनुसार निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द कोष्टक में से ढूंढकर वाक्य में प्रयोग कीजिए पहला है सुबह उसका सही अर्थ है प्रातः काल वाक्य है मैं प्रातःकाल उठकर योगा करता हूं दूसरा है खुशी उसका अर्थ है आनंद वाक्य है आज स्कूल में बहुत आनंद आया तीसरा है खुशबू उसका अर्थ है सुगंध वाक्य है मुझे फूलों की सुगंध अच्छी लगती है चौथा है बहुत उसका अर्थ है ज्यादा वाक्य है आज मैंने ज्यादा खाना खाया पांचवा है मुस्काना उसका अर्थ है हंसना वाक्य है मुझे चुटकुले सुनकर हंसना आता है उसके बाद का चौथा प्रश्न है इन यात्रियों को शब्दकोश के क्रम के आधार पर अपने अपने डिब्बे में बिठाइए पहला उत्तर दिया गया है उठकर उसके बाद दूसरे डिब्बे में आएगा कलियों इसके बाद का है चांद और मैदान तो मेरे बाल दोस्तों हमारा यह अभ्यास और स्वाध्याय यहाँ पूरा हुआ Danny